दोस्तों कॉल पे बात करते समय अगर आपके जो है ब्लूटूथ ईयरबड्स में आवाज़ नहीं आती है तो आप कैसे अपनी प्रॉब्लम को सोल्व करेंगे आज की इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब देखिए इसमें करना क्या है, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में जो है सेटिंग्स ओपन कर लेनी है। सेटिंग्स ओपन करने के बाद आप इस तरीके से आ जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए करना क्या है, आपको नीचे आना है और इसमें आपको ब्लूटूथ ऑप्शन देखने मिलेगा, आप क्लिक करेंगे या फिर आप जो है डायरेक्ट क्या करेंगे, इस तरीके से बैक आएंगे, सर्च पे क्लिक करके ब्लूटूथ आप यहाँ पर सर्च कर लेंगे। ठीक है, उसके बाद आपके सामने जो है इस तरीके से देखने मिलेगा, आपको ब्लूटूथ पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको जो है ब्लूटूथ ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद यहाँ पर जो आपका एयरबड्स है, ठीक है, उनसे आप कनेक्ट कर लेंगे तो आपको यहाँ पर पेयर डिवाइसेस में देखने मिल जाएगा। अब सिंपली आप यहाँ पर जो है उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने इस तरीके से आ जाएगा, जिसमें कि यहाँ पर देखिए आपको डिवाइस नेम देखने मिल जाएगा, साथ में यहाँ पर 4 के नीचे देखने मिलेगा कॉल ऑडियो और यहाँ पर जो है मीडिया ऑडियो। ठीक है, तो जो कॉल ऑडियो है यहाँ पर दोस्तों अगर ये बंद हो रहा होगा, ठीक है, तो आपको देखिए इसको ऑन कर लेना है। इसको आप ऑन कर लेंगे। ऑन करने के बाद फिर आप जब रीट्राई करेंगे तो फिर आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। साथ ही साथ अगर आपकी प्रॉब्लम भी सोल्व नहीं होती है तो एक बार यहाँ पर क्लिक करके आपको यहाँ पर अनपेयर पे क्लिक कर देना है। फिर आपको जो है दोबारा से अपने ईयरबड से कनेक्ट करना है और फिर आप दोबारा रीट्राई करेंगे। ठीक है, कनेक्ट करने के बाद तो फिर आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी और आपको ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू।